أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم Dear students, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. رَبِّ اشْرَحْ لِي صَدْرِي وَيَسِّرْ لِي أَمْرِي وَاحْلُلْ عُقْدَةً مِّن لِّسَانِي يَفْقَهُوا قَوْلِي رَبِّ زِدْنِي عِلْمًا رَبِّ زِدْنِي عِلْمًا رَبِّ زِدْنِي عِلْمًا اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا اللهم علمني الكتاب والحساب اللهم ذكرني منهما نسيت وعلمني منهما جهلت اللهم خذ بيدي میرے بچوں آج ہم لوگ میتھمیٹکس 9th کلاس چیپٹر نمبر 1 کا لیکچر نمبر 21 سٹارٹ کرنے جا رہے ہیں اور آج سے پہلے کے جو ہمارے لیکچرز ہیں ان کے اندر ہم لوگوں نے میٹرکس کو ڈیفائن کیا روز دیکھی کالمز دیکھے میٹرکس کا آرڈر دیکھا ایکول میٹریسز کو دیکھا اور میٹریسز کی ٹائپس دیکھی میٹریسز کی ٹائپس دیکھنے کے بعد ہم لوگوں نے میٹریسز کو ایڈ کرنا سیکھا ان کا ٹرانسپوز نکالنا سیکھا ان کا نگیٹو نکالنا سیکھا سو لاسٹ ٹاپک ہمارا میٹریسز کی ایڈیشن تھا اب ہمارے ایڈیشن کے ٹاپک میں میٹریسز کے ایڈیشن کے ٹاپک میں ہم لوگوں نے فرسٹ آف آل یہ چیز دیکھی تھی کہ میٹریسز کو ایڈ کرنے سے پہلے ہمیں کچھ چیزیں دیکھنی پڑیں گی اگر میٹریسز ان چیزوں کو ان باتوں کو ان شرطوں کو پورا کرتے ہیں تو پھر وہ میٹریسز ایڈ ہو سکتے ہیں ادروائز وہ ایڈ نہیں ہو سکتے تو جو ان باتوں میں سر فہرست بات تھی وہ یہ بات تھی کہ اگر دو میٹریسز جن کو ہم ایڈ کرنے جا رہے ہیں ان کا آرڈر سیم ہے تو حضور والا یہ ایڈیشن ہو سکتی ہے یہ سم فائنڈ کیا جا سکتا ہے لیکن اگر دو میٹریسز جن کو ہم ایڈ کرنے جا رہے ہیں ان کا آرڈر سیم نہیں ہے تو پھر ہم میٹریسز کو ایڈ نہیں کر سکتے کیونکہ آرڈر سیم ہونا ضروری ہے ایڈیشن کے لیے اور وہ میٹریسز جن کا آرڈر سیم نہیں ہوگا وہ ایڈ ہی نہیں ہو سکتے ان کے لیے ایڈیشن ڈیفائنڈ ہی نہیں ہے میٹریسز کی دنیا میں ایڈیشن ڈیفائنڈ ہے ان میٹریسز کے لیے جن کا آرڈر کیا ہوگا سیم ہوگا سو کنڈیشن کیا تھی فار دا ایڈیشن آف ٹو میٹریسز اے پلس بی از پاسبل If and only if order of A کس کے برابر ہونا چاہیے یہ کنڈیشن تھی دو میٹریسز کب ایڈ ہو سکتے ہیں جب ان دونوں کا آرڈر سیم ہوگا دس واز دا کنڈیشن نا واٹ از دا کنڈیشن فار دا پروڈکٹ آف دو میٹریسز پروڈکٹ کیا ہوتا ہے دو میٹریسز کو ملٹیپلائی کرنے کے بعد جو ریزلٹ آپ کو ملے گا ٹھیک ہے پروڈکٹ کی کیا ڈیفینیشن ہے دا ریزلٹ آف ملٹیپلیکیشن آف ٹو میٹریسز is called product okay تو حاصل ضرب کیا چیز ہے یہ ریزلٹ ہے یا آؤٹ پٹ ہے کس کا ملٹیپلیکیشن کا آف ٹو میٹریسز ٹھیک ہے ود ایچ ادر اینی پرابلم یا ٹو نمبرز میٹریسز کی جگہ پہ کون ہو سکتے ہیں نمبرز بھی آ سکتے ہیں دا ریزلٹ نتیجہ حاصل آپ کا ملٹیپلیکیشن اس کو اردو میں ضرب کہتے ہیں آپ ٹو میٹریسز دو میٹریسز کی از کالڈ پروڈکٹ فار ایگزامپل یا ٹو نمبرز از کالڈ پروڈکٹ میرے پاس ایک نمبر ہے جیسے ٹو ہے اور ایک تھری ہے میں نے دونوں کو ملٹیپلائی کیا آنسر کتنا آ گیا سکس
तो ये जो सिक्स रिजल्ट आया हमारे पास बच्चों, ये प्रोडक्ट है, ठीक है। इसको हम प्रोडक्ट, इसको जो रिजल्ट, जो आउटपुट है, जिसको आप आंसर भी कहते हैं, मल्टीप्लीकेशन का जो आंसर आपके पास आता है वो प्रोडक्ट होता है, ठीक है जी या नहीं। इसको मल्टीपल भी कहते हैं, इसे मल्टीपल भी कहते हैं, समझ आ गया। अब सवाल ये पैदा होता है, हुजूर वाला मैट्रिसेस की मल्टीप्लीकेशन के लिए कितनी कंडीशंस का फुलफिल होना जरूरी है? व्हाट इज द कंडीशन फॉर द मल्टीप्लीकेशन ऑफ टू मैट्रिसेस? तो बेटा बात गौर से सुनिएगा, बात गौर से सुनिएगा, बात गौर से सुनिएगा। मैं क्या कह रहा हूँ, टू मैट्रिसेस कैपिटल ए एंड कैपिटल बी आर कॉन्फर्मेबल फॉर ए मल्टीप्लाइड विद बी इफ एंड ओनली इफ। शर्त यह है कि ये जो फर्स्ट मैट्रिक्स ए है, इसके नंबर ऑफ कॉलम्स, नंबर ऑफ ऑफ कॉलम्स ऑफ कैपिटल ए आर इक्वल टू नंबर ऑफ रोज ऑफ मैट्रिक्स कैपिटल बी। मैट्रिक्स ए के जो नंबर ऑफ कॉलम्स हैं और मैट्रिक्स बी की नंबर ऑफ रोज के बराबर होंगे, तो दोनों मैट्रिसेस मल्टीप्लाई हो सकते हैं। दिस प्रोडक्ट इज कॉन्फर्मेबल। फिर सुन लीजिए, ए मल्टीप्लाई बी पॉसिबल होगा जब फर्स्ट मैट्रिक्स जो कि ए है प्रोडक्ट में लिखा हुआ, उसके कॉलम्स की तादाद सेकंड मैट्रिक्स की रोज की तादाद के बराबर हो, तो फिर मैट्रिसेस आपस में मल्टीप्लाई हो सकते हैं, वरना नहीं हो सकते। प्रोडक्ट में मौजूद पहले मैट्रिक्स के कॉलम दूसरे मैट्रिक्स की रोज के बराबर होने चाहिए, क्लियर हुआ? ये कंडीशन थी दो मैट्रिसेस की मल्टीप्लीकेशन की। एनी प्रॉब्लम? सो लेट अस डू सम क्वेश्चंस, उससे बात आपको कुछ ज़्यादा समझ आ जाएगी कि इस कंडीशन का मतलब क्या। अगर मेरे पास एक मैट्रिक्स है कैपिटल ए, अंदर एलिमेंट्स हैं 1, 2, 0, -9, एक मैट्रिक्स है कैपिटल बी, वन टू क्लियर हो गए। अब क्या कि दोनों मल्टीप्लाई हो सकते हैं या नहीं हो सकते, चेक करते हैं। इस ए मल्टीप्लाई बी पॉसिबल, ठीक है, पहला सवाल ये है। दूसरा सवाल ये है, इस बी मल्टीप्लाई ए पॉसिबल? तो जब हमने इसको चेक करना कि ये पॉसिबल है या नहीं, तो हमने फर्स्ट मैट्रिक्स जो लिखा हुआ है वो ए है और जो सेकंड है वो बी है। हमने फर्स्ट मैट्रिक्स के कॉलम्स की तादाद चेक करनी है और सेकंड मैट्रिक्स की रोज की तादाद चेक करनी है। तो भाई आंसर ये है, फर्स्ट मैट्रिक्स ए के कॉलम्स की तादाद, नंबर ऑफ, ये हैश का मतलब नंबर है, ऑफ कॉलम्स ऑफ कैपिटल ए, इसके लिए पहले सवाल के लिए, ठीक है, नंबर ऑफ कॉलम्स ऑफ कैपिटल ए कितने? दो। नंबर ऑफ
रोज ऑफ कैपिटल बी कितनी है? दो हैं. सो इन दोनों से हमने ये डिड्यूस किया कि नंबर ऑफ कॉलम्स ऑफ मैट्रिक्स कैपिटल ए आर इक्वल टू नंबर ऑफ रोज ऑफ मैट्रिक्स बी. ऐसा ही है कि जो फर्स्ट मैट्रिक्स था उसके कॉलम्स की तादाद सेकंड मैट्रिक्स की रोज की तादाद के बराबर आ गई है. सो दिस इम्प्लाइज दैट ए मल्टीप्लाई बी इज पॉसिबल. एनी प्रॉब्लम? अब हुजूर वाला हम सेकंड जो आंसर है उसकी तरफ चलते हैं. और वो क्या है? आपने यहाँ पे ये तो लिख लिया नंबर ऑफ कॉलम्स ऑफ ए वो तो दो हैं, नंबर ऑफ रोज ऑफ बी ये भी दो हैं. अब क्योंकि हमने बी मल्टीप्लाई ए फाइंड करना है, पहला मैट्रिक्स बी है दूसरा मैट्रिक्स ए है प्रोडक्ट के अंदर, तो पहले मैट्रिक्स के कॉलम्स देखे जाते हैं. बी के अंदर कितने कॉलम हैं? सिर्फ एक. ठीक है. सो नंबर ऑफ कॉलम्स ऑफ बी इज इक्वल टू वन. नंबर ऑफ रोज ऑफ मैट्रिक्स ए, सो नंबर ऑफ रोज ऑफ मैट्रिक्स ए इज टू. सो हियर वी विल हैव टू. अब आप खुद चेक करें कि जो मैट्रिक्स बी में कॉलम्स की तादाद है क्या वो बराबर है मैट्रिक्स ए की रोज की तादाद के? नहीं है. इज नॉट इक्वल टू द नंबर ऑफ रोज ऑफ मैट्रिक्स ए. सो दिस इम्प्लाइज दैट बी मल्टीप्लाई ए इज नॉट पॉसिबल. प्रॉब्लम किसी को? तो जरूरी नहीं है कि अगर ए मल्टीप्लाई बी आपने फाइंड कर लिया है और वो मुमकिन है तो बी मल्टीप्लाई ए भी आप फाइंड कर सकते हो. ठीक है. अगर ए मल्टीप्लाई बी आपने फाइंड कर लिया है तो जरूरी नहीं है कि आप बी मल्टीप्लाई ए फाइंड कर सकते हो या वो डिफाइंड हो. जरूरी नहीं है. इससे एक नुक्ता तो ये निकला कि भाई साहब ए मल्टीप्लाई बी जरूरी नहीं है कि बी मल्टीप्लाई ए के बराबर हो. जैसे मैट्रिसेस की एडिशन में हम कहते थे कि ए प्लस बी बराबर आएगा बी प्लस ए के, कम्यूटेटिव लॉ होल्ड करता है. लेकिन मैट्रिसेस की दुनिया में ऐसा मल्टीप्लीकेशन में पॉसिबल नहीं है. क्लियर हुआ? ये नहीं हुआ? समझ आ गया? अब अगला सवाल ये है. ठीक है जी, इस कंडीशन समझ आ गई कि दो मैट्रिसेस कब मल्टीप्लाई हो सकते हैं और कब नहीं हो सकते. तो अगला सवाल ये जनरेट होता है कि भाई मल्टीप्लीकेशन करनी कैसे है, हाउ टू मल्टीप्लाई द मैट्रिसेस. पहले कंडीशन चेक कर ली. अब अगला सवाल ये है कि मैट्रिसेस को मल्टीप्लाई कैसे करना है. मैट्रिसेस को मल्टीप्लाई करने का तरीकाकार क्या है? इंतहाई आसान तरीकाकार है. लेकिन ये तरीकाकार ऐसे क्यों है इसका जवाब मैं आपको आज नहीं दूंगा. इसका जवाब आपको इंशाल्लाह आपकी एक्सरसाइज नंबर 1.6 में दूंगा. क्योंकि मैट्रिसेस की ये मल्टीप्लीकेशन टोटली इंटायरली डिफाइन की गई इक्वेशंस को सॉल्व करने के लिए. क्योंकि इस डेफिनेशन ऑफ मल्टीप्लीकेशन से हमें इक्वेशंस को सॉल्व करने में बड़ी हेल्प मिलती है. समझ आया नहीं आया? सो देयरफॉर मल्टीप्लीकेशन का तरीकाकार ये इंट्रोड्यूस करवाया गया. समझ आया? अगर ये मल्टीप्लीकेशन का तरीकाकार हम इंट्रोड्यूस ना करवाएं या इस पर अमल ना करें तो हम एक सिस्टम ऑफ इक्वेशंस को मैट्रिक्स फॉर्म में लिख ही नहीं सकते. ठीक है. सो वो सारी की सारी बातें हमारा जो टॉपिक नंबर 1.6 है उसमें हम डिस्कस करेंगे कि मैट्रिसेस की मल्टीप्लीकेशन जो हमने पढ़ तो ली है उसका तरीका भी हमें आता है लेकिन तरीका यही क्यों है, तो हम उस पर बात करेंगे काफ़ी डिटेल में. सो आइए अपने काम का आगाज करते हैं. दो मैट्रिसेस हैं हमारे पास, वन कैपिटल ए इज 1, 2, 3, 0, 9, 5, 6, 1, 1. क्लियर? कैपिटल बी है हमारे पास 1, 1, 2, 0, 0, 6,
7, 2, 1, ये दो मैट्रिसेस है हमारे पास, और हमें क्वेश्चन दे दिया गया फाइंड ए मल्टीप्लाई बी, ये क्वेश्चन है हमारा, ठीक है जी। अब हमने इस क्वेश्चन को कैसे सॉल्व करना, हमने इस क्वेश्चन को कैसे सॉल्व, बेटा जी गौर से सुनिएगा, सॉल्यूशन लिखा ए मल्टीप्लाई बी लिखेंगे जिसको फाइंड करना है, पहले कौन आ रहा है ए, जब बीच में कुछ नहीं तो मल्टीप्लाई करना है, ठीक है। ए की क्या है वैल्यू, 1, 2, 3, 0, 9, 5, सिक्स, 1, 1, आगे बी है, बी में कुछ नहीं डालेंगे, बी की वैल्यू इंसर्ट करेंगे, 1, 1, 2, 0, 0, 6, सेवन टू वन, अभी मैंने आपको मैट्रिसेस की मल्टीप्लीकेशन की कंडीशन बताई थी कि फर्स्ट मैट्रिक्स के कॉलम्स रोज के बराबर होंगे, लेकिन मल्टीप्लीकेशन करते वक्त याद रखिएगा हम रो बाय कॉलम, सेवन याद रखिएगा, यूं सेवन बनता ना यूं करके, यूं ऐसे ही है। फर्स्ट मैट्रिक्स की रोज को हम मल्टीप्लाई करेंगे सेकंड मैट्रिक्स के कॉलम्स के साथ, समझ आ गया नहीं आपको, रो को कॉलम के साथ मल्टीप्लाई करेंगे, ठीक है जी। कैसे करेंगे गौर से देखिए, ए मल्टीप्लाई बी इज इक्वल टू, ये कौन सी रो है, पहली रो है, ये कौन सा कॉलम है, पहला कॉलम है, तो एलिमेंट फर्स्ट रो फर्स्ट कॉलम का कहाँ पे आता है, यहाँ पे आता है, ऐसे ही है। हम इसके पहले एलिमेंट को फर्स्ट कॉलम के पहले एलिमेंट से मल्टीप्लाई करेंगे तो रिजल्ट क्या बनेगा, 1 मल्टीप्लाई 1, ऐसा ही है। आगे लिखेंगे प्लस 2 मल्टीप्लाई 0, सेकेंड एलिमेंट को सेकेंड एलिमेंट से मल्टीप्लाई करेंगे, सेकेंड एलिमेंट को सेकेंड एलिमेंट से मल्टीप्लाई करेंगे तो रिजल्ट आएगा 2 मल्टीप्लाई 0 प्लस थर्ड एलिमेंट को थर्ड एलिमेंट से मल्टीप्लाई करेंगे रिजल्ट आएगा 3 मल्टीप्लाई 7। फर्स्ट रो थी, फर्स्ट कॉलम था, एलिमेंट यहां पे लिखा, अब रो नंबर क्या है, 1, कॉलम नंबर कौन सा हो जाएगा, 2। अब बताइए एलिमेंट कहां लिखना चाहिए मुझे, यहां नीचे या आगे, फर्स्ट रो का सेकंड एलिमेंट, रो नंबर फर्स्ट है, कॉलम नंबर सेकंड है, तो कहां पे लिखेंगे, यहां पे लिखेंगे, समझ आया। तो फिर वही फर्स्ट एलिमेंट को फर्स्ट एलिमेंट के साथ 1 मल्टीप्लाई 1 प्लस 2 मल्टीप्लाई 0 प्लस 3 मल्टीप्लाई 2। नाउ फर्स्ट रो थर्ड कॉलम, तो एलिमेंट कहां पर जाएगा, यहां पे 1 मल्टीप्लाई 2 प्लस 2 मल्टीप्लाई 6 3 मल्टीप्लाई 1। क्लियर हो गया, यहां तक किसी को मसला हो। अब बचे फर्स्ट रो को हमने तमाम कॉलम्स के साथ मल्टीप्लाई कर दिया, ठीक है, हर कॉलम के साथ हम मैट्रिक्स ए की फर्स्ट रो को मल्टीप्लाई कर चुके हैं। क्लियर हुआ नहीं हुआ, समझ आ गए, ये नहीं आया। अब हम पकड़ेंगे सेकंड रो को, ठीक है, और इसको मल्टीप्लाई करेंगे फर्स्ट कॉलम के साथ। अब बताएं सेकंड रो यहां से शुरू होगी और ये वाला एलिमेंट इसका फर्स्ट एलिमेंट होगा, ये सेकंड होगा, ये थर्ड होगा। अगर मैं सेकंड रो को थर्ड कॉलम से मल्टीप्लाई करता हूं तो रिजल्ट इधर इधर आएगा, सही है। सो हुजूर वाला सेकंड रो को जब फर्स्ट एलिमेंट फर्स्ट कॉलम से मल्टीप्लाई करेंगे तो रिजल्ट यहां पे आएगा 0 मल्टीप्लाई 1
0 multiply 1 plus 9 multiply 0 plus 5 multiply 7. ठीक है, अब फिर हम यहाँ मल्टीप्लीकेशन करेंगे सेकेंड रो की सेकेंड कॉलम के साथ, एलिमेंट यहाँ पे आएगा 0 मल्टीप्लाई 1 प्लस 9 मल्टीप्लाई 0 प्लस 5 मल्टीप्लाई 2. क्लियर है सबको? अब उस जीरो वाला नेक्स्ट यहाँ पे 0 मल्टीप्लाइड विद 2 प्लस 9 मल्टीप्लाइड विद 6 प्लस 5 मल्टीप्लाइड विद 1. ओके, नो थर्ड रो है, जब इसको हम फर्स्ट कॉलम से मल्टीप्लाई करेंगे रिजल्ट यहाँ पे आएगा, सेकंड से करेंगे रिजल्ट यहाँ पे आएगा, थर्ड से करेंगे रिजल्ट यहाँ पे आएगा. आप ऐसे कर सकते हैं कि थर्ड रो को आप थर्ड कॉलम से मल्टीप्लाई करके रिजल्ट पहले यहाँ पे डाल, कोई इशू नहीं है. देखें इससे कोई फर्क नहीं पड़ता. 6 क्या आ जाएगा? 6 मल्टीप्लाई 2 प्लस 1 मल्टीप्लाई विद 6 प्लस प्लस 1 मल्टीप्लाई 1 6 से हो गया, 1 से हो गया, अब दोबारा 1 से करेंगे, 1 मल्टीप्लाइड विद 1, नो प्रॉब्लम, नो इशू. सिमिलरली इसको फर्स्ट कॉलम से मल्टीप्लाई करते रिजल्ट यहाँ पे आएगा 6 मल्टीप्लाइड विद 1 प्लस 1 मल्टीप्लाइड विद 0 प्लस 1 मल्टीप्लाइड विद 7, 6 मल्टीप्लाइड विद 1. ये सेकंड कॉलम के साथ हम मल्टीप्लाई करेंगे एलिमेंट बाय एलिमेंट. ठीक है, प्लस 1 मल्टीप्लाई विद 0 प्लस 1 मल्टीप्लाइड विद 2. दिस ब्रैकेट इज क्लोज्ड. इशू किस ये समझ आ गया या नहीं आया? सबको समझ आ गया? अच्छा, उसके बाद फिर लिखेंगे a मल्टीप्लाई b इज इक्वल टू, अब बच्चे इनको मल्टीप्लाई करेंगे और रिजल्ट लिखेंगे. 1 मल्टीप्लाई 1 आंसर कितना आ जाएगा? 1 प्लस 2 मल्टीप्लाई 0 इज 0 प्लस 3 मल्टीप्लाई 7 इज 21 1 मल्टीप्लाई 1 रिजल्ट इज 1 2 मल्टीप्लाई 0 इज 0 3 मल्टीप्लाई 2 इज 6 1 मल्टीप्लाई 2 इज 2 2 मल्टीप्लाई 6 इज 12 एंड 3 मल्टीप्लाई 1 इज 3 नाउ 0 मल्टीप्लाई 1 इज 0 9 मल्टीप्लाई 0 इज 0 0 एंड 7 मल्टीप्लाई 5 इज 35. क्लियर? दिस इज 0 1 मल्टीप्लाई 0 इज 0 9 मल्टीप्लाई 0 इज 0 5 मल्टीप्लाई 2 इज 10. Zero multiply 2 is 0. 9 multiply 6 is 54 plus 5 multiply 1 is 5. ठीक है जी? Now 6 multiply 1 is 6 plus 1 multiply 0 is 0 0 plus
1 multiplied 7 is 7. 7. 6 multiplied 1 is 6. 6. 1 multiplied 0 is 0. 0. 1 multiplied 2 is 2. 2. 6 multiplied 2 is 12. 1 multiplied 6 is 6. 6. 1 multiplied 1 is 1. 1. Clear? Masla kisi ko? No. Ab in brackets ko open karenge aur in elements ko add kar lenge bas. Theek hai? So yahan pe kya result banega hamara? Brackets ko open karne ke baad a multiplied b is equal to 1 plus 0 plus 20, 1. 1 plus 0 plus 6. 0 plus 6. 2 plus 12 plus 3. 0 plus 0 plus 35. 0 plus 0 plus 10. 0 plus 54 plus 5. 0 plus 6 plus 0 plus 7. 6 plus 0 plus 2. 12 plus 6 plus 1. अब देखो 1 plus 0 तो 1 ही होगा. तो plus 21 is 22. This is 7. 12 plus 2 is 14. Plus 3 is 17. 0 plus 0? 0. 0 is 35 aa jayega. Theek hai ji? This is 10. 11. Plus 1 is? 0. These are zeros. Not 1. Okay? So 0 plus? 0 0 ही रहेगा यहां पे 10 आ जाएगा 54 plus 5 59 13 8 19 12 plus 6 is 18 plus 1 is 19 this is a multiplier this is the result काफी मल्टीप्लाई भी सारे स्टेप समझ आ गए जी मैंने 3x3 का मैट्रिक्स इसलिए चूज किया कि आपको सारी बातें समझ आ जाए अब एक सवाल पैदा होता है कि सर यहां से देखना फर्स्ट रो फिर फर्स्ट कॉलम के साथ फर्स्ट रो फिर थर्ड कॉलम सेकंड कॉलम के साथ फिर फर्स्ट रो फिर थर्ड कॉलम के साथ मल्टीप्लाई करना बड़ा मुश्किल काम है एक-एक एलिमेंट को देखना तो भाई मैं आपको बता देता हूं शॉर्टकट बता देता हूं ये वाला स्टेप सबसे ज्यादा मुश्किल होता है ना जी तो इसका आसान शॉर्टकट तरीका भी बता देता हूं कि हुजूर वाला बात गौर से सुनिएगा बात गौर से सुनिएगा जो आपका मैट्रिक्स है आपने उसको लिखना है कितनी दफा इसमें कितने कॉलम है तीन दफा लिखना समझ आया ये नहीं आया कैसे लिखना गौर से देखिएगा बड़ा आसान तरीका बताने लगा हूं आपको बहुत आसान तरीका a multiply b आपने लिखना ही लिखना a की वैल्यू आपके पास है जी 1 2 3 0 9 5 1 2 3 0 9 5 6 1 1
b के क्या वैल्यू है जी? 112006 7 2 1 ठीक है जनाब अली, अब जरा गौर से सुनिएगा, बात को गौर से सुनिएगा। करना क्या है, ए मल्टीप्लाई बी फाइंड आउट करने के लिए हमें ये मैट्रिक्स, पहले वाला मैट्रिक्स कितनी दफा लिखना है? 1 2 3 तीन कॉलम्स हैं, ये कॉलम 1 है, ये कॉलम 2 है, ये कॉलम 3 है, तो तीन दफा लिखना पड़ेगा। कैसे लिखेंगे? 1 इसके साथ आएगी एम्प्टी ब्रैकेट प्लस, सुन रहे हैं, 2 इसके साथ आएगी एम्प्टी ब्रैकेट प्लस 3 इसके साथ भी आएगी एम्प्टी ब्रैकेट, ये मैंने फर्स्ट रो लिखा, 0 आएगा उसके साथ, पूरा मैट्रिक्स लिखना आपने, ठीक है, 6 आएगा एम्प्टी ब्रैकेट साथ आएगी प्लस 9 आएगा एम्प्टी ब्रैकेट साथ आएगी प्लस 1 आएगा एम्प्टी ब्रैकेट, देखिए 9 है 1 है 5 है प्लस 5 आएगा एम्प्टी ब्रैकेट साथ आएगी फिर 1 आएगा एम्प्टी ब्रैकेट साथ, मैं पूरा मैट्रिक्स लिखा, पूरा मैट्रिक्स देख ले, 1 2 3 1 2 3 0 9 5 6 1 1 दोबारा लिखूंगा 1, ठीक है, थोड़ा वक्फा दे ले प्लस, फिर 2 फिर थोड़ा वक्फा दे ले, ठीक है, फिर प्लस 3 और साथ थोड़ा यहाँ पे थोड़ा वक्फा दे ले, बात समझ आई नहीं आई, फिर 0 ठीक है प्लस 9 प्लस 5 फिर 6 प्लस 1 प्लस 1 गुजरे वाला, ये जो मैंने 7 जगह खाली छोड़ी है ये फर्द एम्प्टी ब्रैकेट छोड़ी हुई है, यहाँ पे आपने एम्प्टी ब्रैकेट डाल देनी है, ठीक है जी। सिमिलरली इसको तीसरी दफा भी लिखेंगे, 1 एम्प्टी ब्रैकेट प्लस 2 एम्प्टी ब्रैकेट प्लस 3 और उसके साथ एम्प्टी ब्रैकेट, फिर वही बात, 0 उसके साथ एम्प्टी ब्रैकेट प्लस 9 उसके साथ भी एम्प्टी ब्रैकेट और प्लस 5 उसके साथ भी एम्प्टी ब्रैकेट, फिर 6 आएगा उसके साथ एम्प्टी ब्रैकेट आएगी, फिर 1 आएगा उसके साथ भी एम्प्टी ब्रैकेट आएगी, फिर 1 आएगा उसके साथ भी एम्प्टी ब्रैकेट आएगी, ब्रैकेट क्लोज्ड। अब क्या करना है, ये फर्स्ट कॉलम है ना, इसको रो की फॉर्म में कन्वर्ट करो, तो क्या बनेगा, यहाँ 1 आएगा 0 7 बिल्कुल यहाँ नीचे सब के अंदर 1 1 आएगा, 1 फर्स्ट कॉलम है ना, तो यहाँ पे 1 1 0 0 0 7 7 7 कुछ बात समझ आई। सेकंड कॉलम क्या है जी, 1 0 2 ऐसा ही है, 1 0 2 इन सब में 1 1 आएगा, इन सब में 0 0 आएगा, इन सब में 2 2 2 आएगा, प्रॉब्लम। फिर जो थर्ड कॉलम है आपका वो क्या है, 2 6 1 2 6 1 यहाँ सब में 2 आएगा, यहाँ सब में 6 आएगा, यहाँ सब में 1 आएगा, प्रॉब्लम। जरूरी वाला स्टेप को आप देख लें, और मैं अभी वापस आपको उसी फर्स्ट स्टेप पे लेके जा रहा हूँ जो आपको बहुत मुश्किल लग रहा था, ज़रा आ जाइए यहाँ पे, देखिए 1 1 1 मल्टीप्लाई 1 2 मल्टीप्लाई 0 3 मल्टीप्लाई 7 सब में 1 1 आ रहा है, 0 0 आ रहा है, 7 7 आ रहा है, सही है जी। अब आप चेक कर लें,
सब में 1 1 आ रहा है, 0 0 आ रहा है, 7 7 आ रहा है, 1 मल्टीप्लाई 1 2 मल्टीप्लाई 0 3 मल्टीप्लाई 7। अब चेक करें यही चीज, फिर इसको देखें 1 मल्टीप्लाई 1 2 मल्टीप्लाई 0 3 मल्टीप्लाई 2। आ जाए चेक कर लो, 1 मल्टीप्लाई 1 2 मल्टीप्लाई 0 3 मल्टीप्लाई 2। ठीक है, सेकंड कॉलम याद रखिएगा, ये जो सेकंड ब्रैकेट होती है ना मल्टीप्लीकेशन में, ये सब की सेम होती है, ऊपर से नीचे सेम सेम। ये वाले एलिमेंट्स किसके होते हैं? मैट्रिक्स के होते हैं, पहले मैट्रिक्स, पूरा पहला मैट्रिक्स आपने लिखा होगा, और जो सेकंड एलिमेंट है वो ऊपर से नीचे सेम है, चेक कर। और किसका वो एलिमेंट? फर्स्ट कॉलम। अब यहाँ पे सेकंड कॉलम का एलिमेंट होगा, ठीक है, और देखें 1 1 1 0 0 0 2 2 2 सिमिलरली 2 2 2 6 6 6 1 1 1 ओके। अब बाकी बचे आगे आपने वही काम करना है, मल्टीप्लाई करना है, इनको सिंप्लीफिकेशन है बाकी से आगे, मसला किसी बचे हुआ? तो ये तरीका कार था मल्टीप्लीकेशन करने का। अब उजरे वाला हम एक्सरसाइज को देखेंगे कि हमने करना क्या है। ये मल्टीप्लीकेशन है मैट्रिसेस का टॉपिक था 1.4। टू मैट्रिसेस ए एंड बी आर कॉन्फॉर्मेबल फॉर मल्टीप्लीकेशन गिविंग प्रोडक्ट ए मल्टीप्लाई बी। आपको वो प्रोडक्ट देंगे मल्टीप्लाई बी इफ़ द नंबर ऑफ कॉलम्स ऑफ द फर्स्ट मैट्रिक्स ए इन दिस प्रोडक्ट इज इक्वल टू द नंबर ऑफ रोज ऑफ बी। ए के कॉलम्स बी की रोज के बराबर होंगे तो ये मैट्रिसेस हम मल्टीप्लाई कर सकते हैं। अब ये एक मैट्रिक्स है ए 1 2 3 0 बी 4 1। ये नंबर ऑफ कॉलम्स ऑफ ए, जो ए के कॉलम्स की तादाद है वो बी की रोज की तादाद के क्या है? बराबर है। ए द नंबर ऑफ कॉलम्स ऑफ ए इज इक्वल टू द नंबर ऑफ रोज ऑफ बी। सो ए एंड बी, ए या मैट्रिक्स ए एंड बी आर, ए एंड बी मैट्रिसेस आर कॉन्फॉर्मेबल फॉर मल्टीप्लीकेशन। मल्टीप्लीकेशन ऑफ टू मैट्रिसेस इज एक्सप्लेन बाय द फॉलोइंग एग्जांपल्स। अब ये एग्जांपल्स के जरिए से मल्टीप्लीकेशन को एक्सप्लेन करेंगे। ओके, सो क्या होगा जी, देखें ए ये है, बी ये है, ए मल्टीप्लाई बी फाइंड करना है। ए की वैल्यू इंसर्ट कर दी, बी की वैल्यू इंसर्ट कर दी, क्या करेंगे? फर्स्ट एलिमेंट पहली रो है ना इसकी, तो फर्स्ट कॉलम से मल्टीप्लाई करेंगे, क्या आ जाएगा? 1 मल्टीप्लाई 2 लिख दिया, +2 मल्टीप्लाई 3 लिख दिया, फिर फर्स्ट रो सेकंड कॉलम एलिमेंट यहाँ आएगा 1 मल्टीप्लाई 0 +2 मल्टीप्लाई 1 वही कर दिया। अब 1 मल्टीप्लाई 2 इज 2, 2 मल्टीप्लाई 3 इज 6, 1 मल्टीप्लाई 0 इज 0, +2 मल्टीप्लाई 1 इज 2, 6 प्लस 2 इज 8, 0 प्लस 2 इज 2। समझ आ गया, ये मल्टीप्लीकेशन हो गई। अब क्या दे दिया? कैपिटल ए दिया, कैपिटल बी दे दिया। अब ए मल्टीप्लाई बी फिर फाइंड करना है, तो क्या करेंगे? फर्स्ट रो के साथ फर्स्ट कॉलम को मल्टीप्लाई करेंगे, कैसे? 1 मल्टीप्लाई -1 3 मल्टीप्लाई 3 चेक कर लो। जैसे मैंने अभी आपको बताया मैट्रिक्स लिख लें, आप कैसे लिख लें? 1 3 2 -1 देखें, 1 3 2 -3 1 3 2 -3 लिख लिया आपने। अब क्या करना है? फर्स्ट कॉलम है ना, तो -1 -1 3 3 सेकेंड एलिमेंट बना दें, फिर लिखें इसे 1 3 2 -3 1 3 2 -3। अब सेकेंड कॉलम है फर्स्ट एलिमेंट, फर्स्ट एलिमेंट के साथ और सेकेंड एलिमेंट। अब इनको मल्टी देखें, 1 मल्टीप्लाई -1 -1 आएगा, क्लियर हुआ? 3 मल्टीप्लाई 3 +9 आएगा, 1 मल्टीप्लाई 0 0 आएगा, +3 मल्टीप्लाई 2 6 आएगा, -2 आएगा, -9 आएगा, 0 आएगा और -6 आएगा। अब सिंप्लीफाई करना, 9 में से 1 के आंसर कितना आ गया? +8 6 आ जाएगा, -11 आ जाएगा और -6 आ जाएगा। दिस इज द मल्टीप्लीकेशन। ओके, अब इससे रिलेटेड क्वेश्चन है हमारी एक्सरसाइज में, हम उसे भी देख लेते हैं। 1.4, विच ऑफ द फॉलोइंग प्रोडक्ट ऑफ मैट्रिसेस इज कॉन्फॉर्मेबल फॉर मल्टीप्लीकेशन। यहाँ आपने मल्टीप्लाई करना नहीं है, चेक करना है कौन सी मल्टीप्लीकेशन पॉसिबल है और कौन सी नहीं है। ये जो फर्स्ट मैट्रिक्स है इसके कॉलम चेक करेंगे कितने, 1 2। सेकंड मैट्रिक्स की रोज चेक करेंगे कितनी है रोज, 1 2। आप कह सकते हैं दोनों दोनों इक्वल आ गए, सो देयरफॉर दिस प्रोडक्ट इज पॉसिबल। समझ आया कि नहीं आया? अब इसी के नीचे थर्ड क्वेश्चन में दो मैट्रिक्स लिखे हुए नजर आ रहे हैं कि ये मल्टीप्लीकेशन सिर्फ कहा कि पॉसिबल है या नहीं है, कॉन्फर्मेबल फॉर मल्टीप्लीकेशन, ये मल्टीप्लीकेशन मुमकिन है, बस इससे ज्यादा कुछ नहीं पूछा आपने।
तो क्या करना है? देखें, फर्स्ट मैट्रिक्स जो है इसके कॉलम चेक होंगे, कितने कॉलम है? एक कॉलम है। सेकंड मैट्रिक्स की रोज चेक दो नहीं हो सकते बेटी, बस ये चेक करना है कि मल्टीप्लीकेशन हो भी सकती है या नहीं हो सकती। इसको देखें, इसके कॉलम्स कितने हैं? दो। रोज कितनी है दूसरे की? दो। मल्टीप्लीकेशन हो सकती है। इसके कॉलम्स कितने हैं? दो। इसकी रोज कितनी है? दो। चौथा सवाल, मल्टीप्लीकेशन पॉसिबल है, ठीक है। इसके कॉलम्स कितने हैं? तीन। इसकी रोज कितनी है? तीन। मल्टीप्लीकेशन पॉसिबल है। अभी भी बात नहीं समझ आई? सो जुरे वाला एक्सरसाइज नंबर 1.4 के क्वेश्चंस का आंसर देने के लिए आपको कंडीशन अप्लाई करनी पड़ेगी। फर्स्ट मैट्रिक्स के कॉलम्स कितने हैं? कॉलम्स दो, ठीक है। इसका वैसे ऑर्डर कितना बनेगा? 2x2। इसका कितना बनेगा? 2x1। ये चीज चेक करनी है दोनों की, ये चीज। अगर ये इक्वल आ रही है, फर्स्ट मैट्रिक्स के कॉलम सेकंड मैट्रिक्स की रोज बराबर आ रही है, तो मल्टीप्लीकेशन क्या है? यस, इट इज पॉसिबल। यहां चेक करें, 2 × 2, इसका ऑर्डर क्या है? 2 × या 2 × 2, 2 × 2। अब देखें, इसके कॉलम्स और इसकी रोज दोनों बराबर हैं, मल्टीप्लीकेशन पॉसिबल है, इसका रिजल्ट है यस, इट इज पॉसिबल। यहाँ देखें, इसका ऑर्डर क्या है? 2x1, और यहाँ पे क्या है? 2x2। फर्स्ट मैट्रिक्स के कॉलम्स और सेकंड मैट्रिक्स की रोज बराबर नहीं आ रहे, सो देयरफॉर ये मल्टीप्लीकेशन पॉसिबल नहीं है। इसका ऑर्डर क्या है? 3x2। इसका ऑर्डर क्या है? 2x3। इक्वल आ रहे हैं, फर्स्ट मैट्रिक्स के कॉलम सेकंड मैट्रिक्स की रोज इक्वल आ रही हैं, सो देयरफॉर दिस मल्टीप्लीकेशन इज पॉसिबल। ओके, अब यहाँ पे ऑर्डर क्या है इसका? 2x3। इसका ऑर्डर क्या है? 3x, चेक कर लें, देखें ना, 2x3। और इसकी रोज कितनी है? 3x2। 2x3, 3x2, तो मल्टीप्लीकेशन क्या पॉसिबल है? रोज की तादाद 3 है ना, सो यस, इट इज पॉसिबल। ये काम आपने चेक करना था। अब सेकंड क्वेश्चन है आपका, कि आपको ए भी दे दिया गया और बी भी दे दिया गया। अब हुजूर वाला आपसे कहा गया कि फाइंड ए मल्टीप्लाई बी एंड बी मल्टीप्लाई ए इफ पॉसिबल। अगर पॉसिबल ही नहीं, आपने कंडीशन बतानी है। नंबर ऑफ, इसमें पहले कौन आ रहा है? बी। तो नंबर ऑफ कॉलम्स ऑफ बी आर नॉट इक्वल टू नंबर ऑफ कॉलम्स ऑफ ए, तो चुप करके कह देना पॉसिबल नहीं है। जो पॉसिबल हो उसको फाइंड कर लेना। क्लियर हुआ नहीं हुआ? सो अभी तक के लिए इतना ही काफ़ी है। वी विल टॉक अबाउट द क्वेश्चन नंबर 2 इन द नेक्स्ट लेक्चर। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़। पाकिस्तान।